हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमस्ते, सत श्री अकाल, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आइए हम सब खांसी के बारे में बात करते हैं। खांसी आपकी ठीक नहीं हो रही, बहुत पुरानी हो चुकी है और उसके वजह से लंग्स में इन्फेक्शन आ चुके हैं, ठीक नहीं हो रहा। तो उसे हम ठीक कैसे करें, उसके लिए कौन सी दवा दें? तो उसके लिए सबसे बेस्ट दवा है अस्थाकाइन डीएक्स। ये अस्थाकाइन डीएक्स है। इसको आप सुबह शाम दोपहर 3 टाइम 10-10 ml लेना है अगर आप यंग है तो। और उसके बाद ये टैबलेट लेना है रॉक्सीडेम। ओके, रॉक्सीडेम टैबलेट ये लेना है आपको सुबह शाम। ओके, उसके बाद लेना है आपको मोंटिना एल। ये एलर्जिक टैबलेट है, एंटी एलर्जिक टैबलेट है। इसको आप रात में 1 टाइम लेना है। इसको आपको लेना है सुबह शाम। इसको लेना है आपको 3 टाइम। ये आपके कफ को रिमूव करता है, ये आपके लंग्स के इन्फेक्शन को दूर करता है, ये आपके एलर्जी को ख़त्म करता है। ये आपके तीनों मेडिसिन आपके कितना हो पुराना खांसी हो उसको बहुत आसानी से और बहुत जल्दी फर्स्ट दिन से ही आपको इसका फ़ायदा नज़र आने लगेगा। ये आपके इन्फेक्शन कितना हो पुराना हो 5 दिनों के अंदर ख़त्म कर देगा।